अब कल पता है क्या हुआ, शाम को मेरे को और मेरी दादी को डोसा खाने का मन किया। ठीक है, तो हम लोग बोले कि चलिए डोसा खा के आते हैं। तो हम लोग निकले ही तैयार हो गए, तक तो जोरदार बारिश शुरू हो गई। हम लोग बोले ठीक है 15 मिनट में छूट जाएगी तो चलते हैं। आधा घंटा से भी ज्यादा हो गया, समझ ही नहीं आया तो अब करे तो क्या करे, जब बारिश लगातार हो ही जा रही थी। अब डोसा खाने का तो मन कर ही रहा था। अब डोसा बनाने का प्रोसीजर तो आप जानते ही हो, 2 दिन तो एटलीस्ट लगता ही लगता है। तो मेरी मम्मी दे बोली कि देख कबर्ड में कुछ रखा है। तो मैं बोला क्या रखा है, जाके देखा तो मेक इट इजी का मिलेट डोसा मिक्स रखा है, जो कि 15 मिनट में रेडी हो जाता है। मैं बोला वाह। तो मेरी दादी बोली जा जा बना बना। मैं बनाया और 15 मिनट में डोसा मैंने रेडी भी कर दिया, और इतना ज्यादा टेस्टी बनाना क्या पता। मैं कमेंट में लिंक डाल दिया हूँ, वहां से